respected deans, directors, chairperson, the faculty members, and our dear students. My name is Huma Aftab. I'm a lecturer in the Department of Management Sciences, and I welcome you all in today's session. We are delighted and honored to host this guest speaker session for raising the awareness and empowerment among women. I wish to extend a very warm welcome to Ms. Kashmala Tariq for taking out time from her busy schedule and to join us today for this session. Thank you, ma'am. I would like to share her brief profile with you all. Ms. Tariq, also a devoted advocate, is presently performing her duties as a federal ombudsperson for protection against harassment at workplace. She was an executive director and founder member of Parliamentarians Commission of Human Rights. She has also served as a member of National Assembly for two terms, from 2002 till 2012. She was also elected as a chairperson Commonwealth Women Parliamentarian for a period of 3 years. I would like to invite Ms. Kashmala Tariq to please come on the podium and aware our faculty members and students. Honorable Vice Chancellor Sir, Madam Shima, Honorable Faculty Heads, Principals, and my very dear students who I especially came to meet and requested Indus University to give us an opportunity to speak to you and to share our vision with you. Because I look at you that you are not only the future, you are the present of Pakistan. And the Pakistan which we talk about and which you get to hear, the new slogan which you get to hear about, Naya Pakistan, the dream which is given to you, that new Pakistan has to be made by you all. You have hopes from the other side, but we have hopes from you. So thank you so much for having me today. And my apologies that you had to wait, because there was a bit of misunderstanding. I went to Indus Fest. Since I am not too familiar with Karachi, so aista aista jab zyada Karachi aungi to raston ka traffic ka aur jagahon ka zyada idea ho jayega. And let me promise with you, this is not my first time at Indus. I will come back again. The organization which I am representing is Federal Ombudsman Secretariat for Protection Against Harassment. Who can speak this? One of you. Itna lamba naam le sakte ho? So humne iska chota naam kar diya so that you all can pronounce. It's called FOSPA. Sabke first initials leke. So it becomes very bolne mein aasan ho jata. Urdu mein bhi bada mushkil hai, wafaqi muhtasim. So ek ramaan zaban pe hamare nahi chadta. So we coined this term for you people, which is called FOSPA. Now, why I say it is very important? Kal aap sari bachiyan jo taleem hasil kar rahe ho, kaam karogi. Ye jahan pe aap padhai karne aa rahe hain, ye aapki is waqt kaam ki jagah hai. Jo teachers yahan kaam kar rahe hain, ye unki kaam ki jagah hai. Yahan pe jo aapka environment hai, agar yahan pe aapke saath harassment hoti hai, to aap kiske paas aaoge? Aap hamare paas aaoge. Aap फेडरल ओम्बड्समैन के पास आओगे या प्रोविंशियल ओम्बड्समैन के पास जाओगे, बट द पॉइंट इज कि आप कहीं ना कहीं रिपोर्ट करोगे. बहुत सारे केसेस आए, एंड विच आई विल लाइक यू टू गूगल आफ्टर आई लीव. मैं आपको उनके नाम दूंगी, आपको बल्कि मीडिया से पता चला होगा जो केसेस हम डिस्कस करते हैं. तो खवातीन को तो अपने राइट्स का इल्म होना चाहिए, ठीक, कि हमने किधर जाना है, हमने क्या करना है, हमें हरासमेंट है क्या. लेकिन साथ ही साथ जिन इक्वल फोर्स, अल्लाह ने 50% मर्द बनाए, 50% औरतें बनाई दुनिया में. ओवरऑल एक एस्पेक्ट देख लो, 52 हो जाएगा, कहीं 49 हो जाएगा, बट मोटी बात कि मर्द के साथ औरत का वजूद कायम है, एक सिस्टम है, फैमिली सिस्टम है, वट एवर. तो हमें उनको सिखाना है ना कि आपने औरतों के साथ बिहेव कैसे करना है. हमें उनको गाइड करना है कि ड्रॉ आपने लाइन कहां पर करनी है कि इससे बियॉन्ड ये हैरेसमेंट है. इससे बियॉन्ड अगर यू आर नॉट वेलकम, तो आप किसी को पेस्टर कर रहे हैं, किसी को स्टॉक कर रहे हैं, चाहे वो सोशल मीडिया है या एवरीडे लाइफ है, दैट इज व्हाट हैरेसमेंट. आई वांट यू टू ऑल बी इंटरेक्टिव. आप सबके फेसबुक पे कितने फॉलोअर्स होंगे, कितने होंगे एवरेज? 500 से कम तो किसी के नहीं होंगे ना. सो व्हेन यू गो
the group of friends you have, the family members you know, your cousins, your friends who are in this city around, share this knowledge with them. This is Sadqa-e Jariya. This is a jihad which we all women must do, because for today and for tomorrow, to create a better environment, working environment, would help you and help others to know their rights, right? So, what is FOSPA? FOSPA was, it came into being in 2010. 2010 mein parliament ke zariye harassment ka ye bill pass hua. Ab FOSPA ki afadiyat kya hai? Ke 2 mahine mein iska case decide ho jata. Theek? 2 mahine mein case decide ho jata hai aur aapko kisi vakil ki zarurat nahi hoti. Jo sabse bada logon ko stress hota hai ki vakil ko fees deni padegi. हम कंप्लेंट ना करें, लेट्स इग्नोर, छोड़ो, मट्टी डालो और कुत्ता भौंकता है, ये वाला सिचुएशन हम अक्सर सुनते हैं. बट दैट इज नॉट समथिंग. इफ आप हम इसके ऊपर बाहर में अंदर आए तो यूनिवर्सिटी के बाहर मैंने पढ़ा एक बोर्ड लगा था जिस पर लिखा हुआ जीरो टॉलरेंस. मैं बड़ी खुश हुई, मैंने कहा तो हमारा स्लोगन है. आवर विजन इज टू वैनगार्ड द रिस्पेक्ट एंड डिग्निटी ऑफ ऑल वर्कफोर्स इन क्रॉस सेक्शन ऑफ पाकिस्तान. सो क्या फॉस्पा क्या डिमांड करता है? रिस्पेक्ट फॉर जहां पे आप तालीम हासिल कर रहे हैं, जहां पे आप काम कर रहे हैं, जहां कहीं पे भी काम कर रहे हैं, उधर हम डिमांड करते हैं कि रिस्पेक्ट होनी चाहिए. रिस्पेक्ट आपके कॉलीग से, वाइस वर्सा. दिस लॉ इज नॉट ओनली फॉर वेमेन. सो देयर इज अ मिसकंसेप्शन कि ये जो लॉ है ये शायद सिर्फ खवातीन को तहफ्फुज फराहम करता है. नो, दिस लॉ गिव्स equal treatment to both the genders. We believe in gender equality. We demand gender equality. We want ke agar kisi mard ke saath bhi harassment hoti hai to unko bhi usi tarike se hum treat kare jaise mardon ko auraton ko karte hain, right? Fair trial to yahi hai na, dono ke huqooq hai. Aapko pata hai harassment ka sabse pehla case kaun sa tha? Anybody clue do? इस्लामिक हिस्ट्री. यूज योर माइंड. यस यस, पहला हरासमेंट केस जो था वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और जुलैखा का. सो दैट वाज हरासमेंट एंड ही कुड नॉट प्रूव कि उनके ऊपर एक इल्जाम, एक तोहमत आ रही थी और वो क्या था? दैट वाज आल्सो हरासमेंट. तो एक मर्द को भी तो कवानीन की जरूरत है, तहफ्फुज़ की जरूरत है, उसका भी रिस्पेक्ट एंड ऑनर उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि एक औरत का रिस्पेक्ट एंड ऑनर. डू यू एग्री विद दैट? सो रीड दिस डेफिनेशन. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन. इट सेज एनी अनवेलकम सेक्सुअल एडवांस, रिक्वेस्ट फॉर सेक्सुअल फेवर, वर्बल, रिटन और फिजिकल. वर्बल, रिटन और फिजिकल और डिमीनिंग एटीट्यूड. ना हमारे यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है, जब हम सेक्सुअल का वर्ड पढ़ते हैं तो हम कहते हैं ओ सम सेक्सुअल एक्टिविटी गोइंग ऑन इन योर माइंड. सेक्सुअल यहाँ पे फेवर्स, एडवांसेस या सेक्सुअल हैरेसमेंट का मतलब ये है कि एनीथिंग जिसमें आप देखें डिमीनिंग एटीट्यूड, कि आपको कोई जिस फेयर की बात कि आप जहां पर काम कर रहे हो और आप जदों को महसूस कर रहे हो, कोई आपको डेरोगेटरी रिमार्क्स दे रहा है या कोई आपको रोज कह रहा है कि आज आप बड़ी खूबसूरत लग रही हैं, आज कपड़े बड़े अच्छे पहने हुए हैं, आज बड़ी स्मार्ट लग रही हैं, सो आप यू डोंट लाइक इट कि समबडी कमेंटिंग ऑन यू. एक टीवी चैनल में एक वन ऑफ द मीडिया ओनर्स यूज टू टेल द एंकर्स और वुमेन वर्किंग देयर कि आज तुमने कपड़े बड़े खुले पहने, इसको बोलो कि ये टाइट कपड़े फिटिंग के पहन के. हु आर यू? सो दैट इज हैरेसमेंट, राइट? हमें ज्यादातर चीजों को पता ही नहीं होता. अब कल मैं गई हुई थी बकाई यूनिवर्सिटी, मेडिकल कॉलेज जो है, और उससे पहले एक मैंने स्टेटमेंट दी थी कि गुड मॉर्निंग का मैसेज भी हरासमेंट में आता है. आपको पता था कि ये हरासमेंट है? पता था? सो द पॉइंट इज कि व्हेन समबडी इज टॉकिंग यू, आपको लोग मैसेज अगर करते हैं एंड यू डोंट लाइक इट, यू डोंट रिस्पॉन्ड, ठीक है, अननेसेसरी मैसेजेस आते हैं ना फोन पे, तो या तो आप उसको ब्लॉक कर दो, और अगर नहीं ब्लॉक करते तो वो आते हैं, तो
कोई आपकी इजाजत के बगैर आपको कंटिन्यूसली मैसेज कर रहा है तो वो हरासमेंट। सो जिसकी हम बात कर रहे हैं वहां पे कि वर्बल रिटन सोशल मीडिया पे भी आपको कोई रीच आउट कर रहा है एंड यू कीप एन एविडेंस ऑफ दैट दैट इज हैरेसमेंट। समझ आई? आई एम जस्ट ट्राइंग टू एक्सप्लेन इट टू यू व्हाट इज हैरेसमेंट एंड व्हाट आर योर राइट्स। सो सिमिलरली आपको इसमें मैं आपको बताऊं कि एक केस आया हमारे पास बहरिया यूनिवर्सिटी का, और हमारे पास जितने केसेस आ रहे हैं उसमें स्टूडेंट वर्सेस स्टूडेंट हैरेसमेंट कम है, टीचर्स वर्सेस स्टूडेंट्स हैरेसमेंट ज्यादा है। जीपीए की वजह से तो जो यंग टीचर्स हैं उनका यंग बच्चियों की तरफ हैरेसमेंट ज्यादा है एंड कॉलिंग देम टू देयर ऑफिस वन ऑन वन। हम जिस यूनिवर्सिटी में जाते हैं जिस जगह पे जाते हैं वहां सबको कहते हैं कि सीसीटीवी कैमरा इज अ मस्ट इन योर कैंपस एंड अगर नहीं है तो उसको कवर करा। इट इज नॉट वेरी एक्सपेंसिव दीज डेज और आप अपने पूरे कैमरा अपने कैंपस को कवरेज दिलाएं क्योंकि उससे हैरेसमेंट रुकती है व्हेन यू नो यू आर बीइंग वॉच्ड। कोई भी इंसिडेंट होने का उससे जो प्रोबेबिलिटी है वो कम हो जाती है। अच्छा अब क्या हुआ कि बहरिया यूनिवर्सिटी का जो केस आया उसमें एक इन्विजिलेटर थे, इन्विजिलेटर नहीं जो वाइवा लेते हैं सॉरी वो थे, तो बच्चियां एक्सपेरिमेंट करके तो उसके बाद वाइवा देने जा रही थी। वो एक बच्ची गई दो गई कुछ 70-80 बच्चियां गई एंड ही वॉज टचिंग देम एट द रॉन्ग प्लेसेस और वो उन्होंने आके एक दूसरे से शेयर किया, उन्होंने शेयर किया और उन्होंने कहा कि ये हमारी तरफ इस किस्म के जेस्टर्स उन्होंने किए। तो फ्रेंड ऑफ माइन कॉल्ड मी एंड ही सेड कि उनकी बेटी वहाँ पढ़ती थी, तो उन्होंने कहा कि इसके ऊपर यूँ सारी फ्रेंड्स ने शेयर किया और ये एक बड़ी गलत हरकत वहाँ पर हुई है तो इसको रिपोर्ट करके तुम एक्शन लो। मैंने कहा मेरे पास सो मोटो पावर नहीं है। सो मोटो पावर होती है कि खुद से मुझे अगर किसी वाक्य का पता चला है तो मैं एक्शन लूँ। So I said, my law does not give me that power. So somebody has to make a complaint and then I can take action. तो उनका जी वालदैन जो है वो सबसे बड़ा जो हमारे यहाँ फेयर है वो है लोग क्या कहें। हम आधी से ज्यादा चीजें नहीं बोलते, हमें ये पार्ट ऑफ द ट्रेनिंग है कि पी जाओ सह जाओ और बोलो नहीं और लोग क्या कहेंगे कि वो हो हरासमेंट हो गई या कोई हैरेसमेंट का नेम नाम समझ के तो लोग ये कहेंगे कि ओ प्रोबेबली ये कोई रेप अटेम्प्ट था। यू वी हैव टू ब्रेक दीज टैबूज टू टॉक अबाउट दीज थिंग्स। ये जो हमारे यहाँ लोग क्या कहेंगे का हवा है ना उससे निकलना और अपनी जिंदगी जीनी है। और जब हम इक्वालिटी मांगते हैं तो उस इक्वालिटी के लिए जब तक अपने राइट्स नहीं पता होंगे और जब तक कोई एक बारिश का पहला कतरा नहीं बनेगा तो बाकियों को भी फिर करे जाते हैं। और जब उसको जस्टिस मिलता है तो शी कैन वॉक विद हर हेड हाई के लो देयर आई गो एंड आई गॉट व्हाट आई स्टूड फॉर। सो द पॉइंट इज के उन्होंने हमने कहा कि अच्छा उन्होंने कहा वो कोर्ट जो रेगुलर कोर्ट्स होती हैं उसकी तरह का माहौल होगा, हम बच्चियां नहीं वहां ला सकते और थाना कचहरी नहीं, नहीं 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 हम इस चक्कर में नहीं पड़ना चाहते। So I counseled the parents and I told them कि आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, ना बच्चियां लानी पड़ेंगी ना ये होगा। अब हमने उनको कहा हम आपकी कलेक्टिव कंप्लेंट बना देते हैं, आप सारे इकट्ठी जब 80 बच्चियों का नाम लिखेंगे तो आपका वो फियर खत्म हो जाता है कोई एक सिंगल आउट हुई और क्या हुई। ये बड़ी ज्यादती है कि अगर ऐसे बंदे के खिलाफ एक्शन ना लिया जाए। सो देन व्हाट हैपेंड कि उनको बात समझ आ गई। दो लेवल्स है, एक तो मस्ट है हर इदारे में आज जहां आप पढ़ रहे हैं वहां पे भी और कल जहां आप काम करने जाएंगे वहां भी, चाहे वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हो या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, कि वहां पे एक सेक्सुअल हैरेसमेंट कमेटी होनी जरूरी है। अगर आपके कॉलेज में नहीं है तो वो आप बनाएं और अगर है तो उसको डिस्प्ले करें, उन मेंबर्स का नाम नंबर्स वहां लिखे हो ताकि स्टूडेंट्स और द फैकल्टी मेंबर्स कैन रीच आउट देयर किसी के साथ भी अगर कोई इस तरह का वाक्या पेश आए। तो वन सेक्सुअल हैरेसमेंट कमेटी बनाना लाजिम व मलजूम है और अगर ना हो तो हम 1,00,000 रुपया फाइन कर सकते हैं। दूसरा कोड ऑफ कंडक्ट लगाना जरूरी है
कि वहां पे लोगों को पता हो कि किन चीज के ऊपर हम जाकर कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। खैर उन लोगों ने कंप्लेंट अपनी पहले हमने उनको डायरेक्ट किया कि आप अपनी यूनिवर्सिटी के पास फाइल करें, तो जब उन्होंने प्रोबिंग किया उन्होंने उन प्रोफेसर साहब को डिसमिस कर दिया सर्विस से, उन्होंने डिसमिस कर दिया। फिर वो हमारे पास अपील में आए। अब जो ऑर्गेनाइजेशन जब एक फैसला करती है तो अगर किसी को फैसला पसंद नहीं वो हमारे पास अपील में आ सकते हैं, ठीक है, और हमारा अगर फैसला पसंद ना आए तो जो जैसे प्रेसिडेंट साहब का आपने मैसेज सुना तो देन दे कैन गो इन अपील टू द प्रेसिडेंट। नाउ पीपल हैव दिस फियर कि हम लड़कियां हैं, हम कैसे कॉलेज आती हैं, किस हासिल में पढ़ेंगी, हम कैसे किसी इदारे में जाके चक्कर लगाएंगी, डेट ऑफ हेयरिंग्स होंगी, लॉयर करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको लॉयर करने की कोई जरूरत नहीं। वी एनकरेज द कंप्लेनेंट टू कम एंड डिफेंड द केस देमसेल्व्स। इफ दे कैन नॉट कम, और केस सिर्फ 2 महीने में आपका तय हो जाता है, अगर आप, और बिलीव यू मी कई जगहों पे तो केस पूरा चलाने की जरूरत ही नहीं आती, लोग पहले ही माफीनामा दे देते हैं और एडमिट कर देते हैं और अपोलोजाइज कर देते हैं, सो यू नो यू आर सॉर्टेड इवन बिफोर दैट। हमारे एक नोटिस जाने पर लोग डर जाते हैं, बट ऑन द अदर हैंड अगर कोई नहीं आ सकता तो वी गिव देम द फैसिलिटी। पहले तो आप ऑनलाइन कंप्लेंट भी कर सकते हैं, आप सिर्फ फॉस्पा क्लिक करें, @FOSPA जो है उसके ऊपर वेबसाइट भी है, फॉलो अस ऑन ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ये हमारा कंप्लेंट का तरीका है। एंड आई वुड से ट्राई इट, आप करोगे, इट इज नॉट लाइक वन ऑफ दोज पाकिस्तानी आप जिसको कहते हैं कि था इतना डिले होगा, कोई आएगा ही नहीं, दफ्तर में वेट करना पड़ेगा। आप इसको एक टेस्ट केस बना के अगर आप करें तो आपको अगले दिन खुद हमारा ऑफिस जो है वो रीच आउट करें, एंड देन वी गिव नोटिसेस, वी गिव नोटिसेस, एंड एक हफ्ते से ज्यादा हम किसी डेट ऑफ हेयरिंग में टाइम नहीं लेते। दिस अवेयरनेस आई एम गिविंग यू सो दैट यू कैन स्प्रेड द मैसेज और लोग भी इससे मुस्तफीद। जरूरी नहीं कि आपसे मुतल्लिका जितने लोग हैं ना, ऑनलाइन कंप्लेंट कोई नहीं आ सकता तो हम उसको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की भी सहूलत है कि वो घर बैठ के इधर बैठ के वो वीडियो के ऊपर भी पार्ट ऑफ द प्रोसीडिंग्स बन सकते हैं, यू नो, टू सेव योर टाइम एंड ट्रेवल टाइम एंड एक्सपेंस, सो वी ऑल्सो गिव दैट फैसिलिटी। तो फॉस्पा के अंदर हमारे रीजनल ऑफिसेज भी हैं, रीजनल ऑफिसेज में जैसे शीमा साहिबा ने अभी बताया कि हमारी असिस्टेंट रजिस्ट्रार यहाँ बैठी हुई है फरियाल, वो लुक आफ्टर करती हैं कंप्लेंट्स की, कंप्लेंट हैंडलिंग करती हैं, काउंसलिंग करती हैं, एडवाइस देती हैं। आपको मजीद कोई इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो हमारा इस्लामाबाद ऑफिस की भी हेल्पलाइन साथ होती है, वहाँ से भी आप रीच आउट कर सकते हैं। सो बेसिकली एक इदारा और एक सिस्टम आपके पास है। आपको कराची यूनिवर्सिटी का भी केस याद होगा, रिमेम्बर सुना था आपने, बलोचिस्तान यूनिवर्सिटी का क्या केस था वो किसी को याद है, वेरी रीसेंट, एनीवन, नो, अभी रीसेंट हुआ है बलोचिस्तान यूनिवर्सिटी में जिसमें बहुत स्ट्राइक्स हो रही थी, खड़े होके बोलो बेटा, मैं कह रही हूं जिसमें वीसी इन्वॉल्व थे जी, तो उसमें क्या होता, प्रोफेसर जो है ना वो जो वीसी थे जो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के वीसी थे वो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के जो वीसी थे वो हरास कर रहे थे स्टूडेंट्स को, और उसके लिए प्रोफेसर ने कंप्लेंट भी की थी। नहीं, वो सीसीटीवी का इशू था, इनको प्लीज दीजिए ये बताते हैं जी। सर आप बताइए। उसमें ये था कि जो सी सी टी वी थी जो कुछ फीमेल स्टूडेंट्स की, वो कुछ बच्चों ने शेयर की थी और लीक हुई थी, उसमें जैसे जो है ना वीसी को भी उन्होंने शायद टर्मिनेशन कर दी है इकबाल साहब को। अच्छा, इसमें ये देखिए, अब सी सी टी वी फुटेज जो है, सी सी टी वी हर जगह पे लगा होना बहुत लाजिम है क्योंकि आपके पास उससे प्रूफ आ जाता है। हमने ये देखा कि लोग हमारे पास कंप्लेंट जब करने आते हैं, और ज़्यादा तादाद क्यों होती जा रही है कि लोग फेथ आ गया है कि हमें इंसाफ मिलेगा, हमारी बात सुनी जाएगी। हम बात ये करते हैं कि लोग जब ये समझते हैं कि इंसाफ डिलेड होगा, मुकदमे पे हमें जाना होगा, वी डोंट ट्रीट एनीबडी लाइक दैट।
हम खुद प्रोएक्टिव होते हैं और जहाँ पे ख्वातीन का इशू आ जाता है वी गो वन स्टेप फर्दर, हम एक खुद से उनको हर चीज़ के ऊपर गाइड करते हैं टू टेक अ स्टैंड टू फॉलो अप देयर केस और अपने आप का दिल छोटा ना करें। हम किसी प्रेशर में फंसपा नहीं आता। फंसपा ये जो आपको पेनल्टीज नज़र आ रही हैं यहाँ पे एक माइनर पेनल्टीज होती हैं एक मेजर पेनल्टीज होती हैं। नाउ दिस इज फॉर योर सेक्सुअल हैरेसमेंट कमेटी ऑफ द कॉलेज टू नो कि ग्रेविटी क्या है उस इंसिडेंट की, नेचर क्या है और आप कितनी सजा दे सकते हैं। आप अगर स्टूडेंट्स हैं आप किसी को रेस्ट्रिकेट कर सकते हैं, सेमेस्टर कैंसिल कर सकते हैं, कोई आपका फेलो कॉलीग है जो टीचर है आप उनकी प्रमोशन रोक सकते हैं, इंक्रीमेंट रोक सकते हैं, स्टॉपेज फॉर स्पेसिफिक पीरियड एट एनी एफिशिएंसी बार इन टाइम स्केल अदरवाइज देन फॉर अनफिटनेस टू क्रॉस सच बार, रिकवरी ऑफ कॉम्पनसेशन पेएबल टू कंप्लेनेंट। सो मेजर पेनल्टीज में रिमूवल फ्रॉम सर्विस, डिसमिसल फ्रॉम सर्विस एंड फाइन, एंड देन यू कैन पुट हैवी फाइन ऑल्सो। सो हमने विदाउट एनी प्रेशर फ्रॉम एवर, चाहे कोई टॉप लेवल सरकारी ब्यूरोक्रेट हो, ग्रेड 22 के सेक्रेटरी हो या कोई DIG IG हो या कोई वाइस चांसलर हो, हमारे पास 3 वाइस चांसलर्स के केस हैं, कायदे आजम यूनिवर्सिटी, उसके बाद एक पेशावर यूनिवर्सिटी इंजीनियरिंग और तीसरा था एक PKL पाकिस्तान किडनी लिवर है उनका वहां पे। नाउ सारा हर दफा हैरेसमेंट जो है अगर कोई खवातीन कर रही हैं तो वो यूजुअली ये भी नहीं होता कि वो सही हो, उसमें उन वाइस चांसलर्स को विक्टिमाइज किया जा रहा था। लेट मी टेल यू के दो, एक क्वाइन की दो साइड्स हैं। उसमें ये था कि जब प्रोफेसर्स जो कॉन्ट्रैक्ट पे थी और उनके कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं हो रहे थे तो दे फाइल्ड केस अगेंस्ट हिम कि जी हमारी हैरेसमेंट की, और जब हमने उसको पूरा प्रोबिंग किया तो देयर वाज नो हैरेसमेंट। तो एक आपने पीछे MAO कॉलेज के अभी असिस्टेंट प्रोफेसर का केस सुना होगा जिन्होंने खुदकुशी कर ली हैरेसमेंट के केस पे। वो क्या वजह थी? वो वजह ये थी कि हमने एक टाइमलाइन हमें कानून ने दी हुई है कि 30 दिन के अंदर आपने फैसला करना है आपकी कमेटी ने। अब जो उस कॉलेज की कमेटी थी उसने 30 दिन में अपनी इन्वेस्टिगेशन तो कर ली, लेकिन वो जो हमने TV पे सुना और जो देखा कि उन्होंने कहा कि प्रिंसिपल साहब उसका नतीजा, उसका डिसीजन बाहर नहीं दे रहे, एंड ही वॉज आस्किंग फॉर इट। और जब पता चला कि जो सेक्सुअल हैरेसमेंट कमेटी थी जिसके ऊपर मिनिमम एक औरत होनी चाहिए 3 में से, अगर 3 बंदों की है 5 की भी हो सकती है, शी वॉज हेडिंग इट एंड शी सेड कि ही वॉज एग्जोनरेटेड ऑनरेबली कि उन्होंने हैरेसमेंट नहीं की। अगर वो टाइम ये फैसला सुना देते तो उनकी नौबत खुदकुशी तक की ना आती। सो अगर आपको वहां से फैसला नहीं मिलता तो आपके पास हर वक्त फॉस्पा आने का दरवाजा खुला है। यू कैन कॉल फॉस्पा, यू कैन राइट टू फॉस्पा, यू कैन राइट ऑन टाइमलाइन ऑन ट्विटर कि जी हमारा केस फलानी जगह लगा हुआ है, 30 दिन से ऊपर हो गया हमें जवाब नहीं मिला। आप देखिए हम कितनी प्रॉम्प्टली एक्शन लेते, यू नो, बट समबडी हैज टू बी प्रोएक्टिव एंड रिपोर्ट एंड कम टू अस। उस कहते हैं ना सोए हुए बच्चे का मुंह कोई भी नहीं चूमता, and then the law also says ki somebody has to step forward. So what I'm saying is ki timelines are important. If you feel frustrated ki your case is not being taken up in time, decision is not coming up, reach out to FOSPA. Acha phir hum is pe kehte hain ki dignity of workforce, justice for all and respect for all, don't you all want that? Hum equality mangte hain na, तो हम यही कहते हैं कि इंसाफ के तकाजे भी सबके लिए सेम हो। इसलिए जो आपकी हैरेसमेंट कमेटी है उसके ऊपर दोनों पार्टीज को आमने सामने बिठाते हैं। हमें अक्सर सुनने में आता है जी एक पार्टी को बुलाया था, अलहदा अलहदा बुलाया था, आपने आमने सामने बुलाना है और क्रॉस एग्जामिनेशन, क्रॉस क्वेश्चनिंग उनको भी करने देनी है और खुद भी करनी है। ये नहीं आपने खुद से इन्फ्रेंस करना कि एक पार्टी को बुला के सुन लिया और दूसरी पार्टी को अलहदा बुला के सुन लिया, उनको क्रॉस क्वेश्चनिंग का मौका नहीं दिया।
क्योंकि एक ने अपना मौकफ दे दिया, दूसरे ने अपना दे दिया. लेट देम कन्फ्रंट ईच अदर एंड देन यू ऑल्सो आस्क क्वेश्चंस. सो फिर आप अपनी रिपोर्ट को तश्कील दें और उनको पूरा टाइम दें, उनके विटनेसेस हैं उनको भी बुलाएं, आप एविडेंस भी देखें. अच्छा, हैरेसमेंट के अंदर एक बड़ी फाइन लाइन होती है. समटाइम्स आपको अगर किसी ने हरासा किया, कोई आपको कमरे में बुलाता है, या आपका कोई प्रोफेसर है या कोई कॉलीग है या कोई फेलो स्टूडेंट है या कुछ आपको लिख कर देता है, तो ऑब्वियसली हर जगह पे कैमराज नहीं लगे होते या विटनेसेस नहीं होते. कोई ये नहीं देखेगा कि आप सबके साथ बैठे हुए हैं, वो वेट कर रहे. तो आप विटनेस क्रिएट कीजिए, एविडेंस क्रिएट कीजिए. अगर आपके साथ कोई ऐसा वाक्या होता है या कोई कॉलीग फेलो स्टूडेंट ऐसा बात कोई कहे या कोई प्रोफेसर ऐसी बात कहे, तो कम एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स कि यार मेरे साथ ये अनयूजुअल बात हुई है. कम एंड शेयर इट. अनलेस इट हैपेंस अगेन, तो एक रिपीट पैटर्न आ जाएगा एंड देन यू वुड से नो दैट वाज माय डाउट, दिस इज नॉट माय डाउट, ही हैज डन इट अगेन एंड ही हैज डन इट पर्पसफुली. अच्छा, अब कल मैंने एक बात एक उधर सेमिनार पे कही, इसी तरह टॉक पे, कि अगर कोई आप काम कर रहे हैं और आप अपने सबॉर्डिनेट को या कॉलीग को कहते हैं कि आज शाम को फिर चाय आप मेरे साथ पिए, और वो कहें कि या खाना खाए ना आप मेरे साथ, तो ऑफिस के बाद आपको ले चलता हूँ मैं, हमारी चाय पिए खाना खाए, तो वो खातून अगर आगे से नहीं कहेंगी, she feels awkward, why is he inviting me for anything out? So that is harassment, right? मैंने ये बात कल कही तो आज सारे अखबारों में लगी थी और मुझे लोगों के मैसेज आने लग गए, ये क्या, वो गुड मॉर्निंग मैसेज की तरह, कि आप हम मैसेज भी नहीं कर सकते. मैंने कहा नहीं कर सकते. So a friend of mine, he's a politician, and first thing in the morning when I got up and he sent me that clipping and said, Kashmala, what is this? मैंने कहा what? कि चाय की दावत और खाने पे बुलाना भी हरासियत है, तो दैट्स नॉट गुड फॉर योर इमेज. मैंने कहा व्हाट इज इट हैज टू डू विद माय इमेज, बाय द वे दिस इज माय जॉब, व्हाट आई एम डूइंग, आई एम गिविंग अवेयरनेस. मैं बच्चों को, मैं मुआशरे के लोगों को ये चीज हम बता रहे हैं जिसको वो हरासमेंट नहीं समझते, क्या क्या चीज हरासमेंट है, क्या क्या चीज आपको प्रोटेक्ट करती है, कहाँ पे आपने लाइन ड्रॉ करनी है, कहाँ पे यू हैव टू पुट योर फुट डाउन. नो, I'm here to work. I'm not here to accept your offer of tea or dinner or whatever, unless you want it. Or if you are friends, अगर आपकी अच्छी colleagues हैं, सबके अच्छे ताल्लुकात भी होते हैं, लेकिन अगर आप महसूस ये कर रहे हैं कि by virtue, जिसको हम कहते हैं ठरक मारना, हाँ, उर्दू में, अगर आप महसूस करें कि कोई आपके ऊपर ठरक मार रहा है, तो no, zero tolerance. Right? You don't have to accept anything if you don't feel like. अगर आपके अच्छे ताल्लुकात, friendly colleague behavior नहीं है, और अगर आप समझ रहे हैं वो अपनी position की वजह से या वैसे आपको pester कर रहे हैं, तो that is harassment. And you can immediately go and make a complaint to your harassment committee. हम चाहते हैं आपकी committees इतनी powerful हो, क्योंकि इतने सारे institutions, इतनी सारी organizations हैं, कि हमारे पास आने से पहले आप लोग खुद केस हैंडल कर लें और नीचे ही वो इशू हो जाए. जब एक केस आप अच्छा हैंडल करते हैं एंड यू सेट एन एग्जांपल, बिलीव यू मी, उस इदारे से दूसरा केस जरूरत नहीं कोई करता. क्यों नहीं पता है कि अब हैरेसमेंट के ऊपर हमारा फैसला होगा या बदनामी भी होगी, तो फिर बाकी जो देखने वाले होते हैं बहुत विजिलेंट हो जाते हैं. सो यू हैव टू सेट एन एग्जाम्पल बाय हैंडलिंग सच केसेस. तो मुझे सुबह से अब ये मैसेज आ रहे हैं कि अब तुमने खाना और चाय की ऑफर पे भी अपना फतवा सुना दिया. तो आप लोगों को ये जानना जरूरी है कि कोई भी चीज जो आपकी मर्जी के खिलाफ, नाउ देयर इज अनदर थिंग आल्सो, अगर आप, मैं अभी गई सीएसएस एकेडमी उनको टॉक देने, क्योंकि 40% वहां यंग ऑफिसर्स जो है वो खवातीन है, अपकमिंग, लास्ट ईयर भी 40% थी और इस दफा भी, and the rest of the 50%, 60% are men. तो मुझे deputy commissioners और commissioners ने सवाल किया, उन्होंने कहा जी जब ये DMG offices आते हैं, assistant commissioners लगती हैं लड़कियाँ, तो जब हम इनको कहते हैं दफा 144 है या कोई बाहर mob type situation है, कोई जलूस आ रहा है, तो ये एक तो कहते हैं कि हमें 5-6 बजे 7 बजे के बाद ना बुलाएं,
दूसरा ये कहती हैं अगर हम इनको कुछ ज़्यादा हार्ड ड्यूटी दे दें तो ये कहती हैं कि हमारी हरासमेंट होगी हमारे खिलाफ, एप्लीकेशन दे जाती हैं तो हम डर के पीछे हो जाए। तो आपने ये क्या कर दिया, काम भी अब हम नहीं करा सकते। सो आई से नो, वी डू नॉट इंटरफेयर इन द एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क। आप हमारी हरासमेंट का ये हरगिज मतलब नहीं है कि हम खवातीन को ये कहें कि आपने काम नहीं करना। जब हम जेंडर इक्वालिटी मांग रहे हैं तो फिर हमने काम भी वैसा करना है। अगर हमारी ड्यूटी ये डिमांड करती है कि रात के 12 बजे अगर मेरी जगह एक मर्द भी होता तो वो खड़ा है, तो फिर मैंने भी होना, बिकॉज आई हैव ऑप्टेड फॉर इट, आई हैव टेकन ओथ फॉर इट, आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट होल सिचुएशन, मेड भी कि मेरे छोटे बच्चे हैं या बड़े बच्चे हैं, आई हैव टू मैनेज। इफ यू आर डॉक्टर्स और रात को जब आपकी ड्यूटी लगती है तो आप लोग जाते हैं ना, मैनेज करते हैं, चाहे कोई बच्ची की शादी हुई भी है या नहीं हुई भी, बच्चा छोटा है या बड़ा है, बिकॉज यू वॉन्ट टू परसू योर करियर एंड यू वॉन्ट टू डू दैट एंड देयर इज नो वे आउट। आपने कोर्ट उठाया होता है कि आपने इंसानियत की खिदमत करनी है, कम वॉट में नो टाइमिंग। सो हम एडमिनिस्ट्रेटिव अफेयर्स में बिल्कुल इंटरफेयर नहीं, ताकि कोई ये नहीं आपके, अदरवाइज तो सारी एडमिनिस्ट्रेशन हाथ पे हाथ धर कर बैठ जाएगी और हर कोई हरासमेंट कंप्लेंट आएगा। सो इट हैज टू बी अ जेन्युइन केस व्हिच हैज, जहां पे आपको हमने कहा कि कोई भी हॉस्टाइल वर्क एनवायरनमेंट क्रिएट हो, यहां से आपको प्रेशर फील हो रहा हो तो यू कैन कम टू अस। आप समझे कि हाँ मैंने ये खाने की ऑफर या चाय की ऑफर नहीं एक्सेप्ट की थी तो उसकी वजह से मुझे विक्टिमाइज किया जा रहा है, या किसी ऐसी चीज की वजह से मुझे विक्टिमाइज किया जा रहा है, दैट इज हरासमेंट। तो विद दैट हमारे नंबर्स जो हैं वो बड़े भी हैं, लोगों को, बहुत सारे लोगों को इंसाफ मिला। जब मैंने ज्वाइन किया तो 5 केसेस अ मंथ थे, अब 60 केसेस अ मंथ है। इसीलिए अब हम खुद रीच आउट प्रोग्राम कर रहे हैं, जैसे हम आज यहाँ पे भी आए हैं, हर रोज एक यूनिवर्सिटी कवर कर रहे हैं ताकि ये पैगाम फैले। आपकी यूनिवर्सिटीज में हजारा बच्चे पढ़ रहे हैं एंड वी वांट दिस मैसेज कि यही पैगाम, इतने सारे बच्चे एक कमरे में अकोमोडेट भी नहीं हॉल में हो सकते, तो आपकी जो जिसको कहते हैं ना ट्रेन द ट्रेनर्स, सो यू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग एवरी नाउ एंड देन एंड शेयर द सेम इंफॉर्मेशन, वी विल लीव विद यू दीज प्रेजेंटेशन, सो दैट आप लोग इसी चीज को उनके साथ हर 3 महीने बाद या हर नए आने वाले बैच के साथ उनको ये पहले ओरिएंटेशन में ये बताएं कि हाउ दे हैव टू बिहेव। बिकॉज एक चीज जब कंपलसरी है, मैंडेटरी है और कानून में है, तो कल हम जैनब केस था, लोगों को शऊर पहले ही क्यों नहीं दिया गया कि देयर इज नो गुड टच और बैड टच, एवरी टच इज अ बैड टच, राइट? आपने अपने जिस्म का खुद तहफ्फुज़ करना है, आपने किसी को ये मार्जिन नहीं देना कि कोई आता जाता आपको यूं टच करके भी चला जाए, तो यू आर नॉट सपोज टू इग्नोर इट। वहीं पे शोर मचाए, वहीं पे बोलो नॉट अगेन, एक दफा गलती हो गई ये दोबारा नहीं होनी। सो ये चीजें अगर हम पहले ही शऊर में दे दें, अवेयरनेस में दे दें, तो कल को वो एक्सट्रीम सिचुएशन की नौबत ना आए या कोई ऐसा इंसिडेंट ना हो जिसका हम वेट कर रहे हैं और उसके बाद हम अवेयरनेस कर। सो द पर्पस इज कि ये हमारी टीवीसीज प्रेजेंटेशन इदारा, हमारा अवेयरनेस मटेरियल, वी वुड वांट यू टू शेयर विद अदर्स आल्सो। आप हमें फर्स्ट पे फॉलो करें, फेसबुक पे, ट्विटर पे, टेल अदर्स टू फॉलो आल्सो, सो दैट दे नो व्हाट इज हैपनिंग एंड हाउ इजीली दे कैन एक्सेस अस, और कितनी आसानी से जस्टिस मिलता है। और लेट मी टेल यू कि जब कोई एक भी इससे फायदा लेगा तो आप सबको उसका सवाब मिलेगा, दिस इज अ कार्य है। सो आई एम इंडीड वेरी थैंकफुल। आई नो आप सारे बच्चे सुबह से आते हो, इस वक्त थके हुए भी होते हो, और इट्स अबाउट टाइम। थैंक यू सो मच वंस अगेन, आई लाइक टू थैंक द वीसी साहब, द फैकल्टी एंड ऑफ कोर्स द ब्यूटीफुल गर्ल्स हू आर सिटिंग, थैंक यू सो मच। आई पर्सनली थैंक यू वन ऑफ यू टू फॉर प्रेजेंस हियर and especially our chief guest to come all the way from the Islamabad. Thank you very much.